कैसे हो आप सब। मेरा नाम है प्रिंस और आप देख रहे हैं मसल्स ऑन व्हील्स। सो गाइस, ये वीडियो थोड़ी हटके होने वाली है। ये एक व्लॉग होने वाला है, ट्रैवल व्लॉग। तो हम दिल्ली से लेके पहाड़ों की तरफ जा रहे हैं, मनाली, सोलंग वैली और गुलमर्ग, कश्मीर, कहीं पे भी जा सकते हैं। अभी पक्का डिसाइड नहीं है कि हमने जाना कहाँ है। ऊपर देखेंगे जहाँ सबसे ज़्यादा ठंड होगी हम उसी जगह पे जाएंगे। तो अभी दिल्ली से स्ट्रेच करके हम यहाँ ढाबे पे रुके हैं। डाइव इन स्टार करके ढाबा है, तो इसका खाना बहुत अच्छा है और बहुत रीजनेबल रेट पे है और बहुत साफ़ सफाई है। अभी हम भी खाट पे बैठे हुए हैं, तो काफ़ी चहल पहल है। सो इस वीडियो में आपको सबको बताऊँगा कि बाइक ट्रिप पे कितना खर्चा आता है और वहाँ पे रूम कितने के मिलते हैं, वहाँ बार्गेन कैसे करते हैं और वहाँ की सारा एटमॉस्फेयर कैसा रहता है और लोग कैसे होते हैं। तो बाकी बातें करते हैं पहाड़ों पे। वाइज ये है सरहंद, मतलब यहाँ लोग रहते हैं। सरहंद है गुरुद्वारे की, जो यहाँ मत्था टेकने आते दूर दूर से वो यहाँ रह सकते हैं। देखो कितनी बड़ी है। भी नीचे लोग हैं, 24 घंटे यहाँ लंगर चलता है। सो ये हमारा रूम है और बैक साइड पे गुरुद्वारा है और पार्किंग है। सरोवर बहुत बड़ा है, सरोवर भी दिखाता हूँ आपको। तो बहुत बेसिक सा रूम है। 200 रुपये लेते हैं चार्जेस। ये 3 कंबल, बेड, ये और ये चार्जिंग पॉट है, इसके लिए लड़ाइयाँ बहुत होती हैं। और बाथरूम भी काफ़ी बड़ा है, वहाँ बाथरूम है, विंडो है, वहाँ से गुरुद्वारा दिखता है। सो ये है, हम क्या 2 ही बंदे हैं। सो काफ़ी बढ़िया रहा ये एक्सपीरियंस मेरा आनंदपुर साहब का। सो गाइस, ये आ गया गुरुद्वारा। सुबह के 5:30 बज रहे हैं, अभी 5:25 की अरदास होकर हटी है। उस तरफ सरोवर है कहीं, वो सरोवर बहुत बड़ा है। और यहाँ हमारे रूम से सामने सुबह के 5:30 अभी चाय चल रही है यहाँ। अनंतपुर साहब तो रात को हमने यही लंगर किया। दो दाल थी और खीर थी और प्रसादे थे। अभी बज रहे हैं सुबह के 6:10। सुबह हम अनंतपुर साहब गुरुद्वारे से आए हैं, मत्था टेक के, कड़ा प्रसाद खा के और चाय पी के, जैसे कि अभी आपने देखा। तो 6:30 बजे तक हम अभी पैक वैक कर रहे हैं, जैकेट वैकेट पहनेंगे। तो 6:30 बजे तक हम अभी निकलेंगे मनाली के लिए। मनाली देखते हैं हम कितनी देर तक पहुंचते हैं और आपको आगे का व्यू दिखाते हैं और रास्ते में बात करेंगे बाकी। चलो चलते हैं। पीछे का लॉय हो गया बेंड और टायर गया फट। तो पिरेली का टायर लगा था, बहुत धोखा दिया उसने। फिर हम उसमें लगवा के आए, ट्यूब डलवा के किसी तरह ऊपर तक लेके आए पहाड़ों पे। अब ये सीएट का टायर डल रहा है, सीएट का जूम है, 150 नंबर है, डलवा रहे हैं। अब देखो बाकी की जर्नी।